بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. اللہ رب العزت نے ہمیں اپنے قدرت کاملہ سے پیدا فرمایا اور اللہ تعالیٰ نے ہمیں اپنا بنا کے رکھا. یہ اس مالک کا کتنا بڑا احسان ہے کہ ہمیں پیدا کر کے مخلوق کے حوالے نہیں کیا، بلکہ ہماری ضرورتوں کو اپنی ہی ذات سے وابستہ کیا اور ہمیں اس بات کا حکم دیا کہ تمہیں جب جب کسی چیز کی ضرورت ہو تو مجھ ہی سے سوال کرو، کسی اور سے نہیں، مجھ ہی سے مانگو، کسی اور سے نہیں. مانگنا، سوال کرنا، یہ کمال عبدیت ہے، کمال عبدیت ہے. اور اللہ سے مانگنا یہ انسان کی عزت ہے. اللہ سے مانگنے میں انسان کی عزت ہے. انسان اگر کسی انسان سے مانگے تو انسان کی ذلت ہے، رسوائی ہے. لیکن انسان اگر رحمان سے مانگے جی تو یہ اس کی کامیابی ہے، یہ اس کی عزت افزائی ہے. مخلوق سے کچھ سوال کریں، بھیک مانگیں، چاہے قرض مانگیں، چاہے عاریت مانگیں، باہر نکلیں گے جی تو دل کے اندر احساس کمتری ہوگا، دل کے اندر ایک عجیب و غریب قسم کی کیفیت ہوگی اور خود اپنی نظروں کے اندر انسان ذلیل رہے. لیکن اللہ وہ ذات ہے کہ اس رب کے دربار میں جب بندہ مانگ کے نکلتا ہے تو باعزت ہو کے نکلتا ہے، سینہ تان کے نکلتا ہے. اللہ پاک نے فرمایا ادعونی استجب لکم، مجھ سے مانگو میں تمہاری دعاؤں کو قبول کروں. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اللہ پاک نے فرمایا تو ہے مجھ سے مانگو میں تمہیں دوں گا، تو اللہ سچے، اللہ کا وعدہ سچا. لیکن تجربہ کچھ اس طرح کا ہے کہ برسوں ہو گئے ایک بات کو مانگتے ہوئے لیکن آج تک وہ دعا قبول ہوتے ہوئے نظر نہیں آ رہی، تو کیا آسمانی دنیا میں اس کو جھوٹ بولے جانے لگے؟ وہاں بھی جھوٹی تسلی دی جا رہی ہے. اللہ کرے آج کے اس مجلس میں یہ اشکال دور ہو جائے اور یہ سوال سمجھ میں آ جائے کہ اللہ تعالیٰ سے مانگنے کا طریقہ کیا ہوتا ہے اور اللہ تعالیٰ کا دینے کا پروسیجر کیا ہوتا ہے. اگر یہ نہیں سمجھیں گے تو نعوذ باللہ شیطان و نفس ہمیں اللہ سے بدگمان کر دے گا. بھائی اللہ نے تو فرمایا نا قرآن پاک ادعونی استجب لکم، مجھ سے مانگو میں دوں گا. اب ہم نے 27 شب میں مانگا، رمضان کے ہر سحر میں مانگا، ہر افطار میں مانگا، جمعہ کے دن مقبول ساعتوں میں مانگا اور زمانہ ہو گیا مانگتے مانگتے، لیکن ملتا تو ہے نہیں. تو کبھی کبھی نفس کے اندر یہ ایسا جوش سے آتا ہے کہ یار سب بیکار کی باتیں ہیں، یہ سب دل بہلانے والی باتیں ہیں. کہتے ہیں دیں گے دیں گے، دیتے تو ہیں نہیں، یہ تو ایسے ہی ہے جیسے اچھے دن آئیں گے، اب کب کب آئیں گے مرنے کے بعد ہے. اللہ پاک نے جو فرمایا ادعونی استجب لکم، مجھ سے مانگو میں تمہاری دعاؤں کو قبول کروں گا. شیخ ابن عطاء اللہ اسکندری رحمۃ اللہ علیہ بہت پائے کہ اللہ کے ولی گزرے، عجیب بات فرمایا. ایک جگہ انہوں نے فرمایا کہ اے انسان، تو جو گناہ کر رہا ہے تو گناہ کرنے پر مایوس نہ ہو جا، ہو سکتا ہے یہ جو لاسٹ گناہ تو نے کیا ہے یہی تیری زندگی کا آخری گناہ ہو، اس کے بعد ولایت کے فیصلے ہو گئے. ایسی پر امید باتیں فرمائی، بڑی معرفت بھاری ان کی باتیں. تو انہوں نے فرمایا کہ یہ جو اللہ پاک نے فرمایا ادعونی مجھ سے مانگو میں تمہاری دعاؤں کو قبول کروں گا، اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں
कि जब मांगोगे तब दूंगा, जो मांगोगे वो दूंगा। अल्लाह जी तो मामला ही साफ हो गया। इसका मतलब साफ यूं कह रहे ना कि देना नहीं, ये जो क्या हमारे यहाँ ननिहाल के अंदर एक जमात गई, तो जमात में जो है मुकर्री साहब बैठ फरमा रहे थे कि पुल सराब वो जगह है जो जहन्नम के ऊपर एक रास्ता बना है, बाल से बारीक और तलवार से ज़्यादा तेज। तो एक देहाती आदमी था, घोड़ा गाड़ी चलाता था, वो मस्जिद से निकल रहा था, कहा बाल से बारीक तलवार से तेज। कहा यूँ कह दो ना कि है ही नहीं वहाँ रास्ता कुछ, ये ना कह दो कि वहाँ कुछ है ही नहीं। बस समझा रहे हैं, फरमा रहे हैं कि अल्लाह ने जो ये जिम्मेदारी ली है कि मांगो मैं दूंगा, तो इसका मतलब ये हरगिज नहीं, जो तुम मांगो वो दूंगा, जिस वक्त मांगो उसी वक्त दूंगा। तो फिर इसका मतलब ये कि यूं कह दो ना कि हम देंगे ही नहीं, बस। समझो दोस्तों, ये एक क्वेश्चन है, एक सवाल है, एक इश्काल है। दुनिया का हर बाप हिकमत वाला होता है। मिसाल के तौर पर एक मिसाल से समझें, आपका एक इकलौता बेटा है, आप जॉब पे जाते हैं, सर्विस पे जाते हैं, आपके पड़ोसी ने आपसे कहा भाईजान मुझे आपसे जरूरी बात करनी है लेकिन करने की तनाई में, तो आप मेरे घर पे तशरीफ ले चले, चाय भी पियेंगे और बात भी करेंगे। तो आपने कहा कि नहीं नहीं आप मेरे पड़ोसी हैं, बहुत जमाना हो गया आप मेरे घर पे कभी नहीं आई, आप मेरे घर चले वहाँ चाय एकदम तैयार है, हम अपने घर पे पिए। तो आप उनके घर गए, चाय पानी है, फारे हो गए, फिर आपने बात का आगाज किया। देखो इस्लाम ने हुस्न तदबीर बताई, हर काम को आसान तरीके से अंजाम देने का नाम इस्लाम ने दिया, इस्लाम ने तरतीब बताई। इसलिए सियासत और इस्लाम ये एक सिक्के के दो बाजू हैं। नमाज से पहले वजू करना सियासत, किसी की तैमारदारी करना सियासत जी, किसी राह चलते मोमिन को सलाम करना सियासत, सियासत नाम है उसने तदबीर से अपना काम निकाल लेना। रही बात यह कि आजकल जो सवाल होता है कि सियासत, तो ये सियासत नहीं, ये तो हलासत है सर। सियासत तो हुस्न तदबीर को कहते हैं, और इस्लाम का कौन सा हुक्म ऐसा है और कौन सा अमल ऐसा है जिसमें हुस्न तदबीर नहीं है। आप गए और आपने जाकर और आपने मस्जिद के दरवाजे पे कहा भाईजान आपसे मुझे कुछ जरूरी बात करनी थी लेकिन करनी है तो नहीं, आप मेरे घर चले। तो सामने ने कहा नहीं नहीं आप मेरे घर चले, घर लेके आपने चाय पानी से फरागत हासिल की। फिर कहा देखो पहले आप मुझसे प्रॉमिस करें, वादा करें कि आप मेरी बात का बुरा नहीं मानेंगे। कहा नहीं नहीं भाईजान आप ऐसे कैसे बात कर रहे हैं, बिल्कुल आप कहिए। असल में जो आपका छोटा सा बेटा है ना, मेरा भतीजा, देखो आपने नस्बत उसको और करीब कर लिया उसको अपने, कि आपका जो छोटा बेटा है मेरा भतीजा है, मैं दो दिन से देख रहा हूँ कि महल्ले के अंदर एक आदमी आइसक्रीम बेचने वाला, पता नहीं मैं मिसाल दे रहा हूँ मिसाल फिट हो रही है कि नहीं, आइसक्रीम बेचने वाला आता है, आता है, चलो ठीक है, गनीमत है। इसलिए कि अब तो हर जगह की उसूल हिसाबते ही अलग है, यही समझ में नहीं आता कि मैं कैसे मिसाल। तो कुछ आइसक्रीम बेचने वाला आता है तो छोटे छोटे बच्चे उसके इर्द-गिर्द जमा होते हैं, पैसे देते हैं, आइसक्रीम लेके जाते हैं। तो ये बच्चा खड़ा रहता है, फिर कहता है अंकल मुझे भी आइसक्रीम दो। तो वो छोटे मासूम बच्चे को देख के मासूम चेहरे पर तरस खा के आइसक्रीम देता है, तो ये चुपचाप एक तरफ जाके खड़ा होकर खाता है और पैसे नहीं देता। तो जाहिर बात है मासूम बच्चा है, लेकिन अगर इस बच्चे पर की आदत ऐसे आगे पड़ गई तो ये आदत तो फिर बहुत मुश्किल होगी। तो इसलिए बस आप जरा इस बच्चे पर नजर रखें, लेकिन फिर मैं आपसे वादा लेता हूँ कि आप बच्चे को मारे नहीं, फूल जैसा बच्चा है, बहुत मासूम बच्चा है, मेरे बच्चे आपके बच्चे, आपके बच्चे मेरे बच्चे। और आपसे दरख्वास्त करता हूँ कि जैसे मैंने आपके बच्चे पे नजर रखी, मेरे बच्चों में भी कोई कमी कोताही हो तो आप जरूर मेरी मुझे आगाह करें। आप पड़ोसी हैं, आपकी जिम्मेदारी बनती है, मैं आपका पड़ोसी हूँ, मेरे फरीजा बनता है कि मैं आपकी भलाई और अच्छाई तलाश करूँ। अब इतने अच्छे प्यारे अंदाज में बहुत अच्छा मौका तलाश करके आपने सही खबर पड़ोसी तक पहुँचा दी, ठीक। अब आप तो चले आए, उन्होंने बच्चे को बुलाया, तो बेटा इधर आओ, आ बेटा जब जब तुम मुझसे आइसक्रीम मंगवाते हो मैं लाके देता हूँ कि नहीं, कि जी अब्बू। खिलौना मांगते हो तो खिलौना देता हूँ कि नहीं, जी अब्बू। पैसे मांगते हो तो पैसे देता हूँ कि नहीं, कि जी अब्बू। का फिर ये क्या हो रहा है, तीन दिन से तुम आइसक्रीम वाले से आइसक्रीम लेकर खाते हो
और पैसे नहीं पहुंचाते उनको, अब ये बच्चा कहां गया? माफी मांगो अल्लाह से, कान पकड़ो, वादा करो आइंदा तो ऐसा नहीं करोगे। अब वो कान पकड़ रहा है कि अब्बू नहीं करूंगा, अब्बू नहीं करूंगा। सच बोल लो, जी अब्बू सच बोल लो, अब्बू नहीं करूंगा। अल्लाह से माफी, अल्लाह जी मुझे माफ कर दीजिए, वादा भी हो गया। बाप क्या कहते हैं, खबरदार जब भी किसी चीज की जरूरत हो मुझसे कहो, मैं दूंगा। बच्चे ने कहा ठीक है, वो मैं आपसे ही कहूँ। इस वादे को भी दो पांच दिन गुजरे थे, बाप शहर गया किसी काम से, या मिसाल के तौर पर जम्मू गया, दिल्ली गया, और वहां से वो ग्रोसरी किचन का कुछ सामान क्रॉकरी ये सब लेकर आए। अब बाप तो लेट नाइट पहुंचा, अब्बा तो लेट नाइट पहुंचा घर जी, अब वो बैग ला के रख दिया। बच्चा सुबह को उठा, उसने जाते के साथ ही वो चेन खोली, जिप खोली उसकी, और उसमें बहुत सारी चीजें देखी, तो उसमें एक बड़ी सी छुरी थी फल काटने की, गोश्त काटने की, वो पसंद आ गई उसको। अब उसने खेलना शुरू किया, उसकी अम्मी के इन्ना छोटा सा मुन्ना छुरी से खेल रहा है, उसके हाथ से ले लिया, उसने रोना शुरू किया। वालिद की आंख खोली और कहा बच्चे को क्यों रुला रहे, कहा छुरी से खेलना, कहा मत दो उसको। अब सुबह सुबह रो रहे, महल कोई पड़ोस में जा रहे थे कि भाई छोटे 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 बच्चे को सुबह सुबह क्यों रुला रहे हो, कैसे वो छुरी से खेल रहा, कहा मत दो उसको, सबने मना किया। अब सवाल ये पैदा होता है कि परसों की बात है, बच्चे के दिल में सवाल पैदा था, परसों की बात है, डांट कर कहा था जब भी किसी चीज की जरूरत हो मुझसे मांगो, और आज मुझे छुरी की जरूरत है, छुरी मुझे पसंद आई मांग रहा हूं, तो सब मना कर रहे, सब एक मुंह हो गए, सबने इत्तेहाद कर लिया मुझे छुरी न देने पर। अम्मी भी इनकार कर रही, अब्बू भी इनकार कर रहे, पड़ोसी लोग भी इनकार कर रहे। तो सवाल पैदा होता ना बच्चे के दिल में कि कल तो डांट कर कहा था, खबरदार जब भी किसी चीज की जरूरत हो तो हमसे कहना, और आज मैं छुरी मांग रहा हूं, छुरी मुझे चाहिए तो छुरी दे दे। सच बताओ दोस्तों, उस वक्त माँ का छुरी दे देना, बाप का छुरी देना नादान मासूम बच्चे को, ये इंसाफ है ये जुल्म है जी? ये जुल्म है। सोच के बताओ, सोच कर कहिए सर, आप तो अच्छी तरह समझाना पड़े। भाई छोटा सा मासूम बच्चा जब छुरी मांग रहा है तो उसको नहीं दे रहे तो ये तो जुल्म हुआ, लेकिन न देना ये जुल्म है या इंसाफ है? देना चाहिए बच्चे को, नहीं देना चाहिए? क्यों? नादान बच्चा है, पैर कटा लेगा, हाथ कटा लेगा, जख्म करवा लेगा, क्योंकि अभी उसकी एज नहीं है, वो छुरी से खेलने की ताकत, छुरी को संभाल नहीं सकता वो। तो ये माँ बाप करना देना इंसाफ हुआ कि नहीं? इंसाफ हुआ नहीं? कई मरतबा बंदा अल्लाह से दुआ मांगता है और अल्लाह ने फरमा रखा है मांगो मुझसे मैं तुम्हें दूंगा, लेकिन अल्लाह देते वेते नहीं है, तो ये जुल्म नहीं है, ये ऐन इंसाफ होता है, इसलिए कि अल्लाह के इल्म में वो चीज हमारे हमें न देने में ऐन हिकमत होती है, और वो चीज अगर दे दी तो वो हमारे हाथ में छुरी से भी ज्यादा खतरनाक होती है। तो जब बच्चे का अब्बा बच्चे की मसलियत पर नजर रखता है, तो बंदों का रब्बा बंदों की मसलियत पर नजर नहीं रखते हो? बस ये है वो नुक्ता जिसको समझने की जरूरत है। अल्लाह ने फरमाया उदउनी अस्तजीब लकुम, मुझसे मांगो मैं तुम्हें दूंगा, लेकिन क्या देंगे? वो चीज देंगे जो हमारे नफे की है। अब बच्चा रो रहा है, छुरी तो उससे हाथ ले ली, अब उसको रोता हुआ छोड़ देंगे? ये कुछ पहलाएंगे, कुछ देंगे? और जो देंगे वो छुरी से ज्यादा बेहतर होगा। तो माँ चॉकलेट देती है जी, आइसक्रीम देती है, कोई फल देती है, कोई खिलौना देती है, नकद पैसे देती है। अब जो कुछ दे रही है छुरी की इवज, वो छुरी से ज्यादा बेहतर है इस बच्चे के लिए। इसी तरह बंदा जब अल्लाह से कोई चीज मांगता है तो अल्लाह ताला बंदे की मसलियत पर गौर फरमाते हैं, अगर मुनासिब हो तो देते हैं, नहीं तो अल्लाह ताला उससे ज्यादा बेहतर चीज देते हैं। लेकिन चूंकि कह के नहीं देते, ऐलान करके नहीं देते, अखबार में निकाल कर नहीं देते, इसलिए बंदों को यह पता नहीं चल रहा है कि ये दे कौन रहा है। कई मरतबा अल्लाह वही चीज नहीं देते, बल्कि थोड़ा डिले करते हैं, थोड़ा डिले करते हैं। क्यों? इसलिए कि फौरन अगर दे देंगे तो अभी उस नेमत को सहारने की पोजीशन नहीं है, अभी उस नेमत की कदरदानी की बंदे के अंदर शान और तौफीक नहीं है, लिहाजा वो इसका मिसयूज करेगा। तो अल्लाह ताला थोड़ा वक्त गुजारते हैं, थोड़ा मुजाहदा करवाते हैं, उसके बाद वो चीज़ अता फरमाते हैं। जैसे छोटा सा बच्चा अब्बू से कहता है अब्बू मुझे साइकिल चाहिए, तो वालिद कहते हैं बेटा अभी तुम पहली क्लास में पढ़ रहे हो, अभी रुको, जब दूसरी तीसरी क्लास में जाओगे तब दिलवाऊंगा मैं साइकिल, एक नहीं आपके लिए दो दिलवा सकता हूँ, अल्लाह ने मुझे कैपेसिटी दी है, लेकिन चूंकि अभी आपकी हड्डी कमजोर है, जिस्म छोटा है, आप साइकिल संभाल नहीं सकते,
आप क्या साइकिल पे सवार होगे, साइकिल अगर आपके ऊपर गिर गई तो ऐसी सवार होगी तो निकल नहीं सकते उसके नीचे। तो अब बाप जो डिले कर रहा है, देर कर रहा है, ये आईने मसलहत है, ये आईने मसलहत है कि अगर फौरन देंगे तो बच्चे का नुकसान होगा। तो इतना जब बच्चा बड़ा हो जाता है, थोड़ा उसके अंदर स्टेमिना आ जाता है, कुव्वत बाजू आ जाती है, उसके बाद बाप उसको दे। तो जब बाप, जब बच्चे का अब्बा इतनी मसलहतों पर गौर करता है तब जाके देता है, तो हमारा रब्बा क्या हमारी मसलहतों पर गौर नहीं करते होंगे? इसलिए अब क्या करना चाहिए फिर? मांगना छोड़ दें? नहीं, मांगना तो छोड़ना नहीं है, इसलिए कि हर हाल में मांगने में नफा है। या तो अल्लाह वही देंगे जो मांग रहे हैं, नहीं तो उससे बेहतर कुछ देंगे, नहीं तो उसको थोड़ा डिले करके देंगे, लेकिन देंगे जरूर, देंगे जरूर। इतनी बात समझ गए? तो दुआ में हम अल्लाह की जात से, अगर दुआ की कबूलियत में ताखीर हो रही है, हम अल्लाह की जात से मायूस ना हो। अब यहां एक बात और, जब हम कोई चीज मांग रहे हैं वो चीज नहीं मिलती तो अंदर के अंदर बेचैनी होती है, बेचैनी होती है कि नहीं? तो फिर मांगना किस तरह से चाहिए? मांगना इस तरह से चाहिए, अल्लाह जी मुझे इस नेमत की जरूरत है, मुझे इस नेमत की जरूरत है, अगर आपके इल्म में मेरे लिए ये नेमत मिलना बेहतर है तो अल्लाह आफियत के साथ अता फरमा दीजिए, और बेहतर नहीं है तो इससे बेहतर कोई चीज अता फरमा दीजिए, और इसकी तलब भी मेरे दिल से निकाल दीजिए ताकि बेचैनी ना हो। नहीं समझ मेरी बात? फिर बच्चे को नजला हुआ है, सर्दी हुई है, नाक बह रही है, तकलीफ है जी, और वो कोई चीज ठंडी पसंद कर रहा है, और डॉक्टर ने कहा ठंडी चीज ना दे इसको, खट्टी चीज इसको ना दे जी, तो वालिदैन क्या करते हैं, उस किसी को पूरा करने के लिए कोई दूसरी चीज देते हैं उससे बेहतर, जो बच्चे के हाथ में अच्छी है वो देते हैं, और फिर आड़ करके उधर को खड़े हो जाते ताकि उसकी नजर ही उस पर ना पड़े, बार बार मांगेंगे ताकि उसके जहन से निकल जाए। तो तकलीफ क्यों होती है? तकलीफ ये होती है वो चीज दिख रही है और उसकी तलब दिल में घुसी हुई है और माँ बाप दे रहे हैं, तो उस तलब की वजह से बच्चा रोता है, तो माँ बाप उसके जहन को डाइवर्ट करते हैं। तो इसी तरह अल्लाह से यूं कहें कि प्यारे अल्लाह, मैं आपसे ये नेमत मांग रहा हूं, अगर आपके इल्म में मेरे लिए ये नेमत मुनासिब है, बेहतर है, तो अल्लाह आफियत के साथ दे दीजिए, आफियत के साथ दे। और अगर ये आपके इल्म में मेरे लिए मुनासिब नहीं है, मेरी कैपेसिटी के बाहर की चीज है, मेरे लिए मुनासिब नहीं है, तो अल्लाह इससे बेहतर दे दीजिए और इसकी तलब को मेरे दिल से निकाल दीजिए। मजमून याद रहेगा? फिर जब भी दुआ मांगे अल्लाह से, तो अल्लाह से हमेशा आफियत मांगे, अल्लाह जी फला नेमत आफियत के साथ दे दीजिए। मिसाल के तौर पे एक नौजवान बच्चा है और वो बदनिगाही का शिकार है, हमेशा किसी की बहू बेटी को देखता जरूर, बाजार में एक चांस भी ऐसा नहीं होता कि करीब में से किसी की बहू बेटी गुजरे और वह न देखे, तो ये बदनिगाही, ये हराम मना है। अब ये कह रहा, अल्लाह मेरी जान छुड़ा दीजिए, मैं परेशान हो चुका हूँ औरतों को देख देख कर, मेरी जान छुड़ा दीजिए जी। तो एक मरतबा घूर के किसी को देख रहा था, वो करीब में आई और सैंडल निकाला, दो तक लगाया भरे बाजार में। अब इसने तौबा कर ली, अब नहीं देखना, तो तौबा तो की, बचा तो सही, लेकिन सबके सामने बेइज्जती तो हो गई ना, व्हाट्सएप पे चल निकला पूरे शहर में लगा किसी, है कि नहीं? अगर यूं कहता प्यारे अल्लाह आफियत के साथ पर निगाही से बचा दीजिए, तो अल्लाह ऐसी तौफीक अता फरमाते कि इस गुनाह की नफरत दिल में बैठ जाती, तबान तबान नफरत हो जाती। तो आफियत की कैद जरूर करनी चाहिए, वरना कई मरतबा चीजें मिलती हैं तमाशे होकर। मतलब एक आदमी दुआ कर रहा है, प्यारे अल्लाह, प्यारे अल्लाह मुझे हेलीकॉप्टर में बैठने का बहुत शौक है, अल्लाह मुझे हेलीकॉप्टर में बिठाई, और दुआ हो गई कबूल, हेलीकॉप्टर बिठाई, दुआ हो गई कबूल, आया सैलाब जी, चढ़ गया छत के ऊपर, आया हेलीकॉप्टर और बैठा हेलीकॉप्टर में, तो उस दिन हेलीकॉप्टर में बैठना अच्छा लगेगा? नहीं। अगर यूं कहता प्यारे अल्लाह आफियत के साथ मुझे हेलीकॉप्टर अता फरमाइए, अल्लाह मुझे हेलीकॉप्टर में बैठने का मौका अता फरमाइए, तो हो सकता है किसी एमपी एमएलए का दोस्त बन जाता और वो इलेक्शन के मौके पर इंतखाब की जो कैंपिंग होती है उसमें लेके साथ में हेलीकॉप्टर बिठा के जाता, या ही मुमकिन था कि अल्लाह ताला इसको पायलट बना देता और वो किसी एमपी एमएलए और किसी बड़े शख्स का हेलीकॉप्टर का ड्राइवर बन जाता, या ही मुमकिन है कि अल्लाह पाक छोटा मोटा अमीर बना देता और वो हेलीकॉप्टर का मालिक बन जाता, बहुत सारे इम्कान थे। तो अगर आफियत मांगता तो अल्लाह इज्जतों के साथ बिठाते, लेकिन आफियत नहीं मांगी तो तकलीफ में बैठा। गर्ज ये कि हम
جو بھی دعا مانگے اللہ جی عافیت کے ساتھ یہ نعمت عطا فرمائے، اللہ جی عافیت کے ساتھ یہ نعمت عطا فرمائے۔ تو سمجھ رہے ہیں دوستو، تو ایک تو اللہ تعالیٰ سے ہم دعا مانگے اور دعا کا مضمون اس طرح کا ہو، اللہ جی اس نعمت کی مجھے ضرورت ہے، اللہ عافیت کے ساتھ عطا فرما دیجیے، اور اگر آپ کے علم میں یہ نعمت میرے لیے بہتر نہیں ہے تو اللہ جی اس سے بہتر عطا فرما دیجیے، اور جو میں مانگ رہا ہوں اس کی طلب بھی میرے دل سے نکال دیجیے۔ یہی کام جب کسی کے یہاں رشتہ ہو، نوجوان چہرے بیٹھے ہوئے ہیں ان کے مطلب کی دعا ہے، غور سے سن لیں، کسی کے یہاں لڑکی ہے رشتہ دینا ہے تو اللہ سے دعا کریں، اللہ جی فلاں گھر کے اندر میں رشتہ کرنا چاہتا ہوں، اگر یہ لڑکی میرے حق میں خیر ہے تو اللہ عافیت کے ساتھ نکاح کرنا مقدر فرما دیجیے، اور اگر نہیں ہے تو اس کو مجھ سے بہتر دے دیجیے اور مجھے اس سے بہتر دے دیجیے۔ سمجھ گئے، اس کو مجھ سے بہتر دے دیجیے اور مجھے اس سے بہتر عطا فرما دیجیے، یہ دعا ہے۔ اور آج کل کے نوجوان کیا ہے، اللہ مجھے یہی چاہیے یہی چاہیے، اور نہیں ملتی کہ اللہ یا تو اس کا شوہر مرے یا یہ مرے، کیا ضرورت ہے کسی کی بیٹی کو مارنے کی، یہ غلط طریقے، یہ مومنہ مشال نہیں ہے، ہم کیوں بد دعا کریں گے کسی کے بچے کی، جی اللہ کے فیصلے پر راضی رہنے کا مزاج بننا چاہیے۔ ہم تو دعا نہ بھی اللہ تعالیٰ پر گویا اللہ تعالیٰ چھوٹے سے بچے ہیں اور ان سے زبردستی کرنے کے معاملے، یہ ہمیں بندے کی سجتی ہے، ہمیں عبدیت سجتی ہے، ہمیں عبد کی شان، جی اس کو مضبوط نظر رکھنا چاہیے کہ میرے پیارے رب میں آپ کا بندہ ہوں، آپ میرے رب ہیں، آپ ہر نعمت پر قادر ہیں۔ اور پھر یہ بھی کہ اللہ جی مجھے یہ بھی دے دیجیے یہ بھی دے دیجیے یہ بھی دے دیجیے یہ بھی دے دیجیے، اور اگر جو چیز میں آپ سے مانگ رہا ہوں میں اس کے لیے نااہل ہوں تو اللہ نااہل کو اہل بنانا کس کا کام ہے، آپ ہی کا تو کام ہے، اللہ اہل بنا کر دے دیجیے۔ مضمون یاد رہے، اللہ اہل بنا کر دے دیجیے۔ دنیا میں بچہ ابا سے سائیکل مانگتا ہے اور بچے کو سائیکل چلانا آتی نہیں تو ابا سائیکل لاتا ہے، بچے کو سکھاتا ہے، اس کے بعد فلی طور پر اس کے حوالے کرتا ہے، جی تو جب بچہ سائیکل کا نااہل تھا تو اس کو اہل بنایا اور اس کے بعد اس کے حوالے کی، تو پیارے اللہ اگرچہ میں نااہل ہوں ان نعمتوں کے لیے لیکن پیارے اللہ نااہل کو اہل بنانا بھی تو آپ ہی کا کام ہے، اللہ جی عافیت کے ساتھ اہل بنا کر دے دیجیے۔ تو اس طرح سے ہم اللہ سے مانگے دوستو، ہمارا حال تو یہ ہے کہ ہم دعا مانگنا ہی نہیں سیکھا، دعا مانگنا نہیں سیکھا، دعا میں انگلیاں چٹکاتے ہیں، انگلیوں میں انگلیاں پھنساتے ہیں اور ایسے ایسے کرتے ہیں، ایسا لگتا ہے جیسے لڈو بنا رہے ہیں، یہ کسی بت کے سامنے بیٹھے ہوں، اللہ کے سامنے ہاتھ کو پھیلا کر توجہ اللہ کی ذات کی طرف متوجہ کر کے، جی عاجزی کے ساتھ عبدیت کے ساتھ گڑ گڑا کر رونے والا چہرہ بنا کر اللہ سے مانگنا، اللہ کو پیار آ جائے، اللہ کو ترس آ جائے۔ رٹے رٹائے چند جملے ہیں ہمارے جن کا معنی بھی ہمیں پتا نہیں، رب العالمین فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار، یہ کیا ہوئی دعا۔ اور ایک اور بات بتائیں، جو آدمی دعا میں خوب اچھی طرح سے دعا مانگ رہا ہے اس کا مطلب یہ ہے صاف صاف کہ جیب بالکل خالی، اور جو سلام پھیرتے کے ساتھ سب سے باہر نکلتا ہے سب سے پہلے، سمجھ لو کہ دونوں جیب فل ہیں۔ لوگ سمجھتے ہیں کہ اللہ سے پیسے مانگے جاتے ہیں، پیسے تو ہمارے پاس ہیں، پیسے ہماری جیب میں موجود، سامان بازار میں موجود، تو دعا کرنے کی ضرورت کیا ہے، یہ حال ہمارے اسباب اگر ہیں مضبوط، اگر اسباب ہیں مضبوط تو ایمان ہے کمزور، اور اسباب ہیں کمزور تو ایمان ہے بڑا مضبوط۔ مثال اگر گاڑی ہے پرانی، اسپیئر ویل بھی ہے گھسا ہوا، ڈیزل بھی ہے تھوڑا سا، اور جیب میں پیسے بھی ہیں بہت لمیٹیڈ، اور جموں کا سفر ہے رات کو ایک دم سے جانا پڑ رہا ہے، تو قوت حافظہ میں جتنے حادثات سے بچنے کی دعائیں یاد ہوتی ہیں سب پڑھ ڈالتے ہیں، کیوں؟ اس لیے کہ ٹھنڈی بھی ہے، اندھیرا بھی ہے، لمبا سفر ہے، جانا بھی ضروری ہے، اور جو بھی فون آتا ہے تو سب سے پہلے اسلام علیکم، بھائی دعا کرنا سفر میں نکلا ہوں، اللہ حافظ سے پہنچا، ہاں بولو کیا بات ہے۔ اسباب ہیں کمزور، ایمان اور یقین ہے بڑا مضبوط، اور اگر گاڑی ہو بالکل نیو برانڈ فارچونر مطلب، اور ڈیزل سے ٹنکی بھی ہو اس کی بالکل فل، اور دونوں جیبیں ہوں فل پیسوں سے، جی اب بسم اللہ پڑھنا بھی بھول جاتے ہیں، اس لیے گاڑی مضبوط ہے، جیبیں دونوں بھری ہوئی ہیں، جہاں جی آئے گا پانی پئیں گے، جہاں جی آئے گا چائے پئیں گے، جہاں جی آئے گا کھانا کھائیں گے، مزے مزے سے چلتے ہیں اور گانا بجا کے چلتے ہیں،
एफएम चालू करते हैं मेरे भाइयों, हम अल्लाह के साथ में अजनबी वाला मामला ना करें, अपनाइयत वाला मामला रखें, कदम कदम पे अल्लाह को याद करें, कदम कदम पे अल्लाह को याद करें। जब नेमतें मिले तो अल्लाह से कहें प्यारे अल्लाह मैं आपके किस मुंह से किस जुबान से इस नेमत का शुक्र अदा करूं, मेरे प्यारे अल्लाह कितने करीब। मैं आजकल अपने बयानों में ये मिसालें दे रहा हूँ क्योंकि अभी माजी करीब में बकरीद गुजरी है और पता नहीं इन इलाकों में क्या है, लेकिन हमने देहाती इलाकों में देखा, मैदानी इलाकों में, पूरे मुल्क में आगे चल मैदानी इलाकों में देखा कि देहाती लोग और किसान लोग गरीब लोग बकरी पाल लेते हैं, बकरी बकरियां पालते हैं। तो अमीर लोग बकरीद के मौके पर फिर देहातों के करीब बकरीद से दो पाँच दस दिन पहले देहातों में जाते हैं और किसानों से बकरे खरीद के लाते कुर्बानी के लिए। तो जब देहाती किसान से मामला करते हैं कि भाई कितने का है कितने, ठीक, जब मामला हो गया तो ये पैसे गिन कर दे देता है शहरी आदमी, और देहाती आदमी बकरे को रस्सी से खोल कर उसके हवाले करता है। तो जब वो बकरा लेकर चलता है तो बकरा पीछे हट करता है, वो खींचता है उसको लेके चलता है, ये पीछे हटता है और अपने मालिक को देखता है, गोया खामोश जुबान में वो मालिक को ये कह रहा है मेरे मालिक तूने मेरे पैसे गिन लिए, मुझे किसी और के हवाले कर दिया, ये मेरे मालिक अगरचे मुझे ये खींच के ले जा रहा है और मैं जाने पे मजबूर हूँ, लेकिन तू मुझे बहुत याद आएगा, तेरा खूंटा मुझे याद आएगा, ये घर मुझे याद आएगा, ये आंगन मुझे याद आएगा। और कई मरतबा ये बकरा जब मालिक के यहाँ चला जाता है, खरीदने वाले के यहाँ, कई कई दिन तक भूखा प्यासा खामोश खड़ा रहता है, इसलिए कि उसको अपना असल मालिक याद आता है, उसकी ममता उसकी मोहब्बत याद आती है, उसका खूंटा याद आता है। तो जानवरों का यह हाल है, अपने मौसिन के एहसान को समझते हैं, उसकी मोहब्बत को समझते हैं। हम इंसान होकर अशरफुल मखलूक होकर अपने रब के एहसान को ना समझें। कई बार ऐसे ऐसे इलाकों में गए जहाँ देहात होते हैं, झुपड़े होते हैं, छोटे छोटे छप्पर बने होते हैं जी। कई बार झुपड़ी का मालिक बूढ़ा आदमी खाना खाने के लिए बैठता है, कुत्ता सामने पैर फैला कर बैठ जाता है, ये गोश्त मछली की हड्डी उसके सामने डालता है, रूखा सूखा रोटी का टुकड़ा उसके सामने फेंकता है, कुत्ता उसको खाता है, नाली का बहता हुआ पानी कहीं पी के फिर चुपचाप आके बैठ जाता है। शाम होती है, झुपड़ी का मालिक अपना दरवाजा बंद कर लेता है, लेकिन कुत्ता पूरी रात जागकर उस झुपड़ी के मालिक का पहरा देता है, किस बात के शुक्र में, उस एक सूखे रोटी के टुकड़े के शुक्र में कि मेरे मालिक ने मुझे यहां से रोटी दी। हमने अपने रब के करोड़ों करोड़ में खाए हैं, कभी एक रात भी जागे हैं ईशा के वजू से फजर की नमाज पढ़ी? कुत्ता एक सूखा टुकड़ा खाता है, पूरी रात अपने मालिक का पहरा देता है, वो जानता है मेरा मौसिन इस झुपड़ी में सो रहा है, मुझे रोटी देने वाला इस झुपड़ी में सो रहा है, कोई इसको तकलीफ ना दे दे, कोई इसको परेशान ना करे, पूरी रात जागता है, कोई उधर से गुजरता है तो घुर्राता है, भौंकता है कि खबरदार मेरा मौसिन इसमें सोया हुआ है, इधर आने की हिम्मत मत करना, उसे तकलीफ देने की हिम्मत जरूरत मत करना। तो एक कुत्ता अपने मालिक का इतना शुक्र गुजार, और हम अशरफुल मखलूक होकर अपने मालिक के जी ऐसे नाफरमान। मेरे भाई हम जरा गौर करें, अल्लाह पाक ने हमें पैर के नाखून से लेकर सर के बाल तक कितनी नेमतों में रखा है और हमने अल्लाह का कितना शुक्र अदा किया। कुरान पाक में अल्लाह फरमाते हैं लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम, अगर तुम शुक्रिया अदा करोगे तो मैं और ज्यादा नेमतों में इजाफा करूंगा। नेमतों में इजाफे की एक मिसाल ऐसी समझ लें, जैसे आप मतलब दिल्ली से वापस आ रहे, जम्मू से वापस आ रहे, आपने सोचा अरे घर में छोटा सा बच्चा है और मैं उसके लिए कुछ भी नहीं लाया। अब आप शहर में उतरे और वहीं अड्डे पर कहीं देखा कि कोई टॉयज की दुकान है खिलौने की, तो आपने 5 रुपये 10 रुपये की छोटी सी कार ली चाइना की जी बच्चे के खेलने के लिए, और वो कार लेकर आए और बच्चे उसका बेटा हम आपके लिए गाड़ी लाए, और बच्चे ने उसको ओ माशाल्लाह सर पर रखा है, चूम रहा है, सिरे से लगाया मेरे अब्बू मेरे लिए कार लाए, मेरे अब्बू महल्ले के बच्चों से कह रहा है, और अपने हम उम्र दूसरे साथियों से कहते हैं मेरे अब्बू मेरे कार लगे, और अब उसको बराबर देख रहे हैं कि ये बच्चा 5 रुपये की कार में फूले नहीं समा रहा, इतना खुश हो रहा है, तो अगर मैं इसको जर्मनी की कार ला के दूँ, मेटल की कार ला के दूँ 100 रुपये वाली, तो कितना खुश होगा। तो बच्चे का कार को देख कर खुश होना और कार को दिखा दिखा के खुश होना और उससे खेलना और बार बार कहना अब्बू आप कितने अच्छे हो आप मेरे लिए कार लेकर आए, तो ये इस नेमत का शुक्र है। और जैसे जैसे ये खुशी का इजहार करता है बाप का दिल हरा होता है, सोचता है मेरे मुन्ने के लिए और अच्छी नेमत ला के दूंगा, अच्छा किरण ला के दूंगा, ये बड़ा कदरदान है। ठीक बिल्कुल इसी तरह जब कोई बंदा अल्लाह ताला की अता करदा नेमत पर
अल्लाह का शुक्र अदा करता है, खुशी का इजहार करता है, तो प्यारे रब उससे ज्यादा बड़ी नेमत अता फरमा, बड़ी नेमत अता फरमा। दाऊद ताई बहुत बड़े बुजुर्ग गुजरे, अल्लाह पाक ने मतलब उनको इल्हाम किया, ये मेरे बंदे अगर तुझे खाने में कभी सड़ी हुई सब्जी मिल जाए तो इस पर नजर न करना कि मुझे सड़ी हुई सब्जी दी है, बल्कि इस पर नजर तेरी जानी चाहिए कि जिस वक्त मैं रोजी तकसीम कर रहा था मैं उस वक्त तुझे भूला नहीं था, तुझे मैंने याद रखा। हम अल्लाह की नेमतों पर शुक्र अदा करें। लेकिन मेरे भाइयों, कितनी बड़ी नेमत अल्लाह पाक ने अता फरमाई थी, ईमान की, कलमे की, कलमे की, तौहीद की, हुजूर पाक से मोहब्बत की, कितनी बड़ी अजीम शान दौलत अता फरमाई जी। ये इतनी अजीम शान दौलत है, सजदे में सर रखकर कयामत तक न उठाए तो उस नेमत उज़्मा का शुक्र अदा नहीं हो सकता। बिन मांगे अल्लाह पाक ने उस माँ की छाती से दूध पिलाया जो कलमा पढ़ती थी। माँ भी कलमा पढ़ती थी, माँ की माँ भी पढ़ती थी, माँ की माँ भी पढ़ती थी। हम तो नस्ली गुलाम हैं। اللهم اني عبدك وابن عبدك وابن امتك، يا الله میں آپ کا بندہ جی اور میں، یا اللہ میں آپ کی بندی کا بیٹا اور اس کی اس کا بیٹا اور اس کا کیا مطلب، یعنی ہم تو آپ کے نسلی ہیں، ہم تو آپ کے نسلی ہیں۔ تو میرے بھائیو، دعاؤں کے ذریعے سے اللہ کا قرب حاصل کرے۔ اللہ تعالیٰ کے قرب حاصل کرنے کے مختلف ویوز ہیں، الگ الگ راستے ہیں، ان میں سے ایک راستہ دعا کا ہے، دعا کا ہے۔ اور ہم دعا اس طرح سے مانگیں، اس طرح سے مانگیں کہ جیسے اس یقین کے ساتھ کہ میرے رب نے سن لیا، میرا پیغام سن لیا، اور میں نے اپنے رب کو، میں نے اپنے رب کے دربار میں اپنی درخواست کو فارورڈ کر دی، اور وہ پروسیجر میں چلی گئی، وہ درخواست پروسیجر میں چلی گئی، اللہ پاک کی رحمت نے اس پہ کاروائی شروع کر دی۔ اللہ سے کہہ کے خوش ہو جائیں۔ آج ہمارا حال یہ ہے کہ ہم گھنٹوں اپنی تکلیفوں کو دوسروں کے سامنے ذکر کرتے ہیں، اور وہ جس کے سامنے ذکر کرتے ہیں وہ اپنی تکلیف جب سنانا شروع کرتا ہے تو کہتے ہیں ارے یار، یہ تو ہم سے بھی زیادہ پریشان ہے۔ تو جس کے سامنے اپنی تکلیف کو ذکر کرتے ہیں، نہ وہ ہماری تکلیف کو حل کر سکتا ہے، نہ اس کی تکلیف کو حل کر سکتے ہیں، تو پھر کہتے کیوں ہیں؟ کہتے ہیں ذرا دل کو تسلی ہو جائے۔ خواب دل کو تسلی ہوگی، خواب میں بھی یہی سب نظر آئے گا، کیا تسلی ہوگی، یہ بھی سب نظر آئے گا کہ میں اس کو کچھ سنانا ہوگا، مجھے کچھ سنانا ہے۔ اچھا، یہ حالات آتے کس کی طرف سے؟ اللہ کی طرف۔ اور جاتے کس کی طرف سے ہیں؟ اللہ کی طرف۔ تو جب مصرف الاحوال وہی ہے تو اسی کے قدموں میں جھکے نا پھر۔ تو ہم میں کتنے ایسے ہیں جو گھڑی دیکھ کر، جی صبح کا وقت ہے 8-9 بجے، سب لوگ مسجد خالی کر چکے، اشراق پڑھ کے جانے والے جا چکے، سب اپنے اپنے کاموں میں چلے گئے، اور آپ جاب پر جا رہے تھے یا آپ اپنی دکان کی طرف جا رہے تھے، اور آپ نے دیکھا اور دروازہ کھولا، چاروں طرف دیکھا، پھر سکون کی دو رکعت پڑھی صلاۃ الحاجت، اور حاجت پڑھ کے کہا اللہ جی اس وقت کوئی نہیں ہے، کوئی مجھے دیکھ نہیں رہا، میرے پیارے اللہ میں آپ مجھے دیکھ رہے ہیں، اللہ جی میں آپ سے 5 منٹ ایک مناجات کرنے کے لیے، اللہ جی آپ میرے رب ہیں، میں آپ کا بندہ ہوں، ایک کمزور ایک قوی کے دروازے پر، ایک سائل ایک سخی کے دروازے پر، ایک محتاج ایک غنی کے دروازے پر حاضر ہے۔ میرے اللہ آپ نے فرمایا میں بندے کو اتنا نہیں آزماتا کہ اس کو سہار نہ سکے، لیکن اللہ جی اب تو کچھ تھوڑا زیادہ ہی ہو گیا ہے، اللہ برداشت سے باہر ہوتا جا رہا ہے، معاف کر دیجیے، معاف کر دیجیے، اور دے دیجیے، حالات کو ٹھیک کر دیجیے، اور پھوٹ پھوٹ کے روئیں اللہ کے سامنے۔ اس کے بعد دعا کا اختتام کر کے چلے گئے۔ ایک عجیب و غریب قسم کی اللہ پاک تمانینت اور سکون عطا فرمائے۔ جس رب سے کہے کہ سکون ملتا ہے اس رب سے تو کہتے نہیں، اور جن بندوں سے کہے کہ بے سکونی میں اضافہ ہوتا ہے اس کو سمجھتے کہ سکون، ذرا کہیں کہ بوجھ ہلکا ہو، ہاتھ بوجھ ہلکا ہو، ہاتھ بوجھ ہلکا ہو۔ اس لیے ہم اللہ سے مانگنے والے بنے تو مانگیں گے نا انشاءاللہ۔ اور یہ مضمون یاد رہے کہ اس طرح سے اللہ سے مانگنا ہے، پہلے استغفار کریں، درود شریف پڑھیں، پھر اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کریں، اللہ کی تعریف کریں، پھر کہیں اللہ جی میں آپ کا کمزور بندہ ہوں، بچپن سے آپ ہی سے تو مانگتا آیا ہوں، اللہ کس سے مانگوں۔ جب کوئی بندہ چھوٹی چھوٹی چیز اللہ سے مانگتا ہے تو، اور پھر کوئی بڑا پرابلم اس کی زندگی میں کریٹ ہوتا ہے، تو فرشتے اللہ سے سفارش کرتے ہیں یار اللہ دے دو نا، یہ تو سوئی اور دھاگا بھی آپ سے مانگتا ہے، اس کا تو جوتا ٹوٹ جاتا ہے وہ بھی آپ ہی سے مانگتا ہے، اللہ جی اب اتنا بڑا مسئلہ پریشانی آ گئی ہے یہ کس سے مانگا، اللہ جی دے دو نا اس کو، فرشتے سفارش کرتے ہیں، فرشتے سفارش کرتے ہیں۔ اس لیے میرے بھائیوں ہم اپنے پیسوں پہ بھروسہ نہ کریں،
हम अपने ताल्लुकात पे भरोसा ना करें, काम जो होते हैं वो अल्लाह के फजल से होते हैं, मखलूक के करने से नहीं होते, अल्लाह के फजल से होते हैं। काम पैसों से नहीं होते, अल्लाह के फजल से होते हैं, अल्लाह के फजल से होते हैं। और अल्लाह का फजल अपनी तरफ मुतवज्जे करवाना पड़ता है, अल्लाह के सामने अपनी अब्दियत का इजहार करके, अपनी कमजोरी का इजहार करके। जितना हम ज्यादा अपनी कमजोरी का इजहार करेंगे, अल्लाह ताला की उतनी रहमत हमारी तरफ मुतवज्जे होगी। आपने देखा होगा घर में चार बेटे, एक बेटा कमजोर है, हाथ से कमजोर है, पैरालाइज है, पैर से कमजोर है, जिसम से कमजोर है, बिनाई से कमजोर है, तो घर का एक एक फर्द इस कमजोर का ख्याल रखता है कि नहीं रखता? तो दुनिया में कमजोरों का ख्याल रखा जाता है। जब दुनिया के गए गुजरे इंसान कमजोरों का ख्याल करते हैं, वो रब जो सारे इंसानों से मेहरबान है, वो रब कमजोर बंदों का कैसा ख्याल रखता है जी? तो हम अल्लाह के सामने बहादुर न दिखाएं, हम कमजोरी का इजहार करें, अपनी कमजोरी को दिखाएं जी, और शुक्र के जज्बात के साथ रहें, एहतियात के जज्बात के साथ रहें जी, अपने अपने फख्र को दिखाएं, अल्लाह मेहरबानी फरमा दीजिए। देखा बहुत से लोग, खास तौर से शूटेड बुटेड लोग, खास तौर से थोड़े से अकल के रोशन लोग जी, ये लोग दुआ नहीं मांगते, दुआ नहीं मांगते। सब सोचते हैं मेरे कलम से हो जाएगा, मेरे फोन से हो जाएगा काम, मेरी सिफारिश से हो जाएगा, मेरे काम के रुकते थोड़े ही, रिश्वत से हो जाएगा फला, ये सब धोखा है, सब धोखा, सब धोखा। आज भी अपने आप को बेनियाज ना बनाए। बहुत से लोग पड़ोसियों से मिलना पसंद नहीं करते, अरे सगे भाइयों से मिलना पसंद नहीं करते, बेनियाज रहना पसंद करते हैं, बेनियाज। तो इस आजिज की दरख्वास्त है, अगर मरने के बाद खुद अपने पैरों पर कब्र में जा सकता हो तो बेनियाज रहे, और अगर चार कंधों की जरूरत है और उनके कंधों पर सवार होकर जाना पड़ेगा तो फिर बेनियाज होने की जरूरत नहीं, चुपचाप अर्ध बनकर जी, आजिज बनकर जिंदगी गुजार कर देगा। जो इंसान मरने के बाद चार कंधे वालों का मोहताज हो कि वो मुझे अपने कंधे पर रखकर कब्रिस्तान पहुंचाए, तो वो आदमी क्या किसी से बेनियाज रह सकता है? जिस आदमी को अपने जनाजे उठाने की जरूरत पड़ सकती है, पड़ेगी पर पड़ती है, तो वो क्यों मुस्तक नहीं रहे किसी से, क्यों सबसे मिलकर ना रहे? इंसान बने दोस्तों, हम इंसान बने, फिरौन बन के जिंदगी ना गुजारे, अर्ध बन के जिंदगी गुजारे। अल्लाह को आज से पसंद है, अल्लाह को अकड़ पसंद नहीं है। किताब में लिखा है नहद शाख पुर मेवा सर बर जमीन, जो शाख पुर मेवा होती है, जिस पर फल लगा होता है वो झुकी रहती है, जो बाकमाल होता है, जो बाकमाल होता है वो झुका रहता है, और जिस पर कुछ नहीं होता, जिस शाख पे कोई फल नहीं होता, वो अकड़े रहती है। जिस आदमी में कोई कमाल नहीं होता, उसी ना तान के चलता है, और जो बाकमाल होता है वो झुका रहता है। मिटने वालों की हमेशा रही ऊंची दुनिया, पिस गया सरमा तो आंखों में जगह पाई, पिस गया सरमा तो आंखों में जगह पाई। सरमा मिटता है, अपने वजूद को तोड़ फोड़ दिया जाता है जब उसके वजूद को, और उसमें तवाज़ो इंकिसारी आर्जी आती है, तो अल्लाह उसको ये मकाम देते हैं कि नाज़नीन अपनी पलकों पर उसको बिठाते हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत हमें अपना बना ले, मखलूक की गुलामी से अल्लाह निकाले, और अल्लाह ताला अपनी अब्दियत में अपनी गुलामी में शामिल फरमाए। रब करीम अपनी ज़ात से मांगने की तौफीक अता फरमाए। वा आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। दुआ कर लीजिए। بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم يا لله هم ظاهرنا آپ کے بندے حقیقة و نہایت گندے اللہ ہمارے دلوں کی گندگی کو دور فرما ہمیں اپنے بندگی کے صلیقہ عطا فرما شرمندگی والے کاموں سے ہماری حفاظت فرما برے دن سے بری بات سے بری رات سے بری انجام سے ہماری حفاظت فرما سوئے خاتمہ سے ہماری حفاظت فرما اللہ جی یہ ہاتھ اٹھائے جانے کے قابل نہیں اور یہ زبان کو سوال کرنے کے قابل نہیں آپ سے نہ مانگے تو کس سے مانگے آپ سے سوال نہ کریں تو کس سے سوال کریں اللہ جی ایک کمزور ایک قوی کے دروازے پر ایک سائل ایک سخی کے دروازے پر ایک محتاج ایک غنی کے دروازے پر حاضر ہے میرے پیارے اللہ نے اپنا بنا لیجیے اپنا بنا لیجیے آپ سچے آپ کا کلام سچا آپ نے سچے کلام میں فرمایا ادعونی استجب لکم مجھ سے مانگو میں تمہاری دعاؤں کو قبول کروں گا اللہ جی ہم مانگ رہے ہیں آپ قبول فرما لیجیے اللہ جی سب سے بڑی سب سے اہم ضرورت ہماری یہ ہے کہ آپ ہمیں معاف کر دیجیے آپ ہمیں معاف کر دیجیے آپ ہمیں معاف کر دیجیے اچھے رب معاف کر دیجیے سہنے رب معاف کر دیجیے پیارے اللہ خوش ہو جائیے پیارے اللہ ہم سے راضی ہو جائیے آپ ہم سے روٹ گئے آپ ہم سے ناراض ہو گئے
जमीन आसमान के बदले हुए तेवर बता रहे हैं, आप हमसे नाराज हो गए। चीजों की महंगाई बता रही है, आप हमसे नाराज हो गए हैं। जालिम हुक्मरानों का तसल्लुक दुनिया के अंदर बता रहा है, आप हमसे नाराज हो गए हैं। अल्लाह जी हमारी बदअमली की वजह से हमें गैरों के हवाले ना फरमाए। अल्लाहुम्मा सल्लत अलैना मन ला यरहमुना। अल्लाह अल्लाह हमारी बदअमली की वजह से हमें उनके हवाले ना फरमा जो हम पे तरस न खाए, जो हम पे तरस न खाए। मेरे मालिक माफ़ कर दीजिए, माफ़ कर दीजिए, माफ़ कर दीजिए, माफ़ कर दीजिए। मेरे प्यारे अल्लाह मौसम सरमा की आमद आमद है, दरख्तों ने अपने पत्ते छोड़ दिए हैं, पत्ते झड़ने लगे हैं, पत्ते खुश्क होने लगे हैं। अब ये पत्ते ये दरख्त बेनूर हो जाएंगे, बेलिबास हो जाएंगे। प्यारे अल्लाह ये दरख्त सारे के सारे इनका इनका लिबास छिन जाएगा और ये खामोश खड़े रहेंगे इस्तेकामत के साथ, सब्र के साथ। फिर दो चार महीने के बाद फिर से दोबारा आप इनमें बहार पैदा करवाएंगे, फिर से कलियाँ चटकेंगी, फिर से फूल खिलेंगे, फिर से पत्ते लगेंगे और फिर सब बल्ला पहन कर ये दरख्त तैयार हो जाएंगे। मेरे प्यारे इस वादी में हर साल खिजा का मौसम आता है और हर साल बहार का मौसम आता है, हर साल पत्ते झड़ते हैं, हर साल कलियाँ चटकती हैं, फूल बहकते हैं और बुलबुलें बोलती हैं। मेरे प्यारे रब दिल की कायनात हमारी कब से उजड़ चुकी है कि अल्लाह जब से इसमें खिजा आई है बहार ने इसको छुया तक नहीं है। मेरे प्यारे रब बाहर भेज दीजिए, दिल की बाहर भेज दीजिए, दिल की बाहर भेज दीजिए, दिल में उजाला कर दीजिए। दिल में अंधेरों में डेरे डाले हैं, ऐ मेरे प्यारे रब दिल में उजाला कर दीजिए, अपनी मोहब्बत का उजाला कर दीजिए, दिल को मुनव्वर कर दीजिए, दिल को मुनव्वर कर दीजिए। मेहरबानी फरमा अल्लाह अल्लाह जी भीख में दे दीजिए, अल्लाह दिल के नूर भीख में दे दीजिए, हिदायत भीख में दे दीजिए, मारिफत भीख में दे दीजिए, आपका इश्क मोहब्बत भीख में दे दीजिए। अल्लाह जी आपने तो फरमाया इन्नल्लाह गनीयुन अंतुम अल-फ़क़रा, अल्लाह गनी है और तुम मोहताज हो। अल्लाह जब आपने हमें फ़कीर कहा है और हमें फ़कीरों की जमात कहा है कि अल्लाह आप ही ने तो फरमाया फ़कीर का हक हुआ करता है। ए मेरे प्यारे अल्लाह, ए मेरे प्यारे अल्लाह जब हम फ़कीर हैं तो हमें अपनी मोहब्बत का सदका दे दीजिए। आपने तो फरमाया इन्नमा सदक़ातु लिल-फ़क़रा, सदक़ात तो फ़क़रा के लिए हैं। जब आपने हमें फ़कीर कह दिया और सदक़ात भी फ़कीरों के लिए कह दिए तो अल्लाह अपनी मोहब्बत का सदका दे दीजिए, अपनी मारिफत का सदका दे दीजिए, कि अल्लाह दीन कामिल का सदका दे दीजिए। मेरे प्यारे अल्लाह मकाम एहसान का सदका दे दीजिए, रब करीम दे दीजिए। आखिर तो फरमाया वअम्मा साइल फला तनहर, साइल को छिड़को नहीं, भिखारी को डांटो नहीं। अल्लाह जब हम कमजोरों को ये हुक्म है कि हम भिखारी को न डांटे, आज हम भी तो भिखारी बनकर आपके दरबार में बैठे हैं। अल्लाह हमें डांटिए नहीं, हमें झिड़किए नहीं, हमें खाली हाथ न लौटाइए। अल्लाह हाथों का प्याला बनाकर हम आपसे भीख मांग रहे हैं। अल्लाह हमारे प्याले को भर दीजिए, अल्लाह हमारे प्याले को भर दीजिए, दामन मुराद भर दीजिए। एक नाबीना एक अंधा फकीर लोगों के दरवाजे पे अंदाजे से सदा लगा रहा था, पहुंचे दरवाजे वालों देखो एक अंधा फकीर तुम्हारे दरवाजे पे खड़ा है, तरस खाओ इसके अंधे पर, इसके अंधेपन पर तरस खाओ और दे दो अल्लाह के नाम पर। सदा लगाते लगाते एक दरवाजे पे पहुंचा, तीन मरतबा सदा लगाई, पहुंचे दरवाजे वाले, पहुंची खिड़की वाले, दे दे अल्लाह के नाम पर, अल्लाह तेरा भला करे। जब तीन मरतबा सदा लगाने के बाद जवाब कोई ना मिला तो कहने लगा किस कंजूस का घर है, किस वकील का घर है, नहीं देना चाहता न सही, मालिक है तो अपने माल का, मैं कोई जबरदस्ती तो नहीं कर रहा। लेकिन अंधे फकीर पर तरस खा के फूटे मुंह से कम अज कम ये तो कह दे कि माफ कर, आगे देख, फिर कभी आना। जब ये अल्फाज कहे करीब में एक नौजवान ये बातें सुन रहा था, वो दौड़ के करीब आया और कहा बड़े अब्बा ये आपने क्या गुस्ताखी कर दी, ये किसी सेठ का घर नहीं है, ये तो जामा मस्जिद का दरवाजा है और आपने अल्लाह की शान में ये गुस्ताखी की कि अल्लाह को आपने ये कह दिया किस फकीर का घर है, किस कंजूस का घर है, ये तो जामा मस्जिद का दरवाजा है। बस ये सुनना था अंधा नाबीना फकीर बूढ़ा फकीर काम गया, अपना कशकोल फेंक दिया, तोड़ दिया, सारे सिक्के नाली में बिखर गए और प्याला टूट गया। ये मस्जिद की चौखट पकड़कर मस्जिद में दाखिल हुआ, सरदरेज हुआ और नाक रगड़कर पेशानी रगड़कर कहने लगा हाय मेरे प्यारे रब मुझे माफ कर, मैं अंधा हूँ नाबीना हूँ, मैं समझता नहीं हूँ कि किसका दरवाजा है किसका घर है, मुझे नहीं पता है जहाँ दरवाजा था, मैं तो समझा ये किसी इंसान का घर था। अल्लाह जी मैंने गुस्ताखी की, अल्लाह जी मैं नाबीना हूँ, आप तो मेरे रब हैं, मुझे अगर पता होता मस्जिद है मैं तो इन्हें सलाम करके गुजरता, मैं तो सजदा करके गुजरता, मैं तो आपसे भीख मांग के गुजरता, माफी मांग के गुजरता, मैं तो इकरार पढ़ के गुजरता। अल्लाह जी मुझसे गुस्ताखी हो गई,
मैं आपके नाबीना कमजोर बढ़ता हूँ, मुझे माफ कर दीजिए। जब वो फकीर वापस हुआ, मस्जिद के दरवाजे से निकला, दो जवान खड़ा हुआ था, कहने लगा बाबा अब किसमें भीख मांगोगे, प्याला तो टूट चुका, सिक्के तो आपके बिखर चुके, अब किसमें भीख मांगोगे। तो बूढ़े फकीर ने कहा बेटा गवाह रहना, इस दरवाजे पर सदा लगाने के बाद ये अहद करके आया हूँ अब मखलूक के दरवाजे पे कभी सदा नहीं लगाऊंगा। ए मेरे प्यारे अल्लाह, आज हम भी हाथों का प्याला बनाकर आपके दरवाजे पर ये भीख मांगने लगे। अल्लाह जी हमारे हाथों के प्याले को अल्लाह मखलूक के सामने कभी न फैलाइए, सिर्फ आपके आपके दर का बना के रखिए, आपके दर का फकीर बना के रखिए, मखलूक के दर का कभी मोहताज न बनाइए। मेरे प्यारे अल्लाह अपनी मोहब्बत दे दीजिए, अपनी मारिफत दे दीजिए, अपना कुर्ब दे दीजिए, अपनी विलायत दे दीजिए, मकाम एहसान दे दीजिए। अल्लाह इस महफिल में न जाने कितने दुखियारे, न जाने कितने गम के मारे, न जाने कितने टूटे हुए इंसान बैठे हैं। अल्लाह जी सबकी तमन्नाओं को पूरा करो। अल्लाह बहुत से कर्जों में डूबे, बहुत से दर्जों में जकड़े हुए, अल्लाह शिफा दे दीजिए। अल्लाह आपके से अदायगी की शक्ल अता फरमा दीजिए। मेरे प्यारे अल्लाह बहुत से नौजवान बच्चे ऐसे हैं जो उम्र को पहुँच चुके हैं, नेक रिश्ते नहीं मिल पा रहे, अल्लाह आफिर के साथ नेक साले बड़े मिला लीजिए। साथियों सुन्नत शरीयत के मुताबिक निकाह करना आसान फरमा दीजिए। अल्लाह इल्म नाफ़ी अता फरमा, अमल साले की तौफीक अता फरमा, कुव्वत हावज अता फरमा। मेरे प्यारे अल्लाह इस पूरी वादी को अल्लाह अपने दामन रहमत में ले लीजिए, अल्लाह दामन रहमत में जगह दे दीजिए। अल्लाह सबको वलियों वलियों के सरदार बना दीजिए, सबको नेकोकार बना दीजिए। रब करीम जहाँ जहाँ अहले ईमान बचते हैं अल्लाह की हिफाज़त फरमा, जान माल इज़्ज़त आबरू की हिफाज़त फरमा, उनके अमाल की अकवाल की अफ़ाल की अफ़ाल की हिफाज़त फरमा। मेरे प्यारे अल्लाह कि अल्लाह जो आपके नेक बंदों ने आपसे जो कुछ मांगा कि अल्लाह उसकी हमें भी ज़रूरत है आपके साथ दे दीजिए, और जो आपके नेक बंदों ने जिन बुराइयों से पना मांगी कि अल्लाह उससे बचने की हमें भी ज़रूरत है आप इसके साथ बचा दीजिए। इस इदारे को दिन दोनी रात चौगनी तरक्की ता फरमा दीजिए, बच्चों को कुव्वत हाफ़िज़ा ता फरमा दीजिए, इल्म नाफ़िया ता फरमा दीजिए, काम करने वाले साथी पढ़ने वाले असातिज़ा की उम्र बरकत ता फरमा, उनके रिस्क बरकत ता फरमा। अल्लाह इस चमन के जो माली हैं कि अल्लाह उनकी उम्र बरकत ता फरमा, उनकी बुजुर्ग बरकत ता फरमा, अल्लाह जो मांगा अता फरमा, जो मांगना चले वो भी अता फरमा। सल्लल्लाहु तआला अलैहि व सल्लम मुहम्मदिन व आलिही व सहाबिही अजमईन बिरहमतिक या अरहमर रहीम।